पंछी नदियाँ पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन्हें रोके। रिफ्यूजी फिल्म का मशहूर गाना पंछी नदियाँ पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन्हें रोके सुंदरनगर की कृत्रिम झील पर जीवंत सा हो उठता है। करीब 33 सालों से साइबेरिया से विदेशी परिंदे इस झील पर आते हैं। नवंबर महीने से अप्रैल तक इन पंछियों का ठिकाना इस झील पर होता है। राजेंद्र कौशल 27 सालों से इन परिंदों को दाना डालने इस झील पर आते हैं। वे अपने आप को इन परिंदों के झुंड का सदस्य ही मानते हैं। राजेंद्र कौशल ने प्रशासन से इन परिंदों को सुरक्षा देने का आह्वान किया है। 77-78 से मैं यहाँ आता हूँ सैर करने, तो लोग देखते हैं, लोग इनका लगभग शिकार करते रहते हैं, लेकिन मैंने इनको तब से चोग डालना स्टार्ट किया। तो ये अब हर साल आते हैं और मेरी चोग और मुझे पहचानते हैं, मेरी गाड़ी को पहचानते हैं, हर साल चोग खाने आते हैं। और भविष्य में ये चाहता हूँ कि लोग इनका शिकार ना करें और ये यूं ही हर बार आते रहें। सुंदरनगर से नितिन शर्मा की रिपोर्ट।